जैसे कि आप देख रहे हैं कि हमारे एलजी का फुली ऑटोमेटिक फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन है। आज हम देखेंगे कि हमारे जो फ्रंट लोड ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन होता है, इसमें वॉशिंग मशीन में डिटर्जेंट्स कहाँ डलता है, प्री वॉश कहाँ से होता है, रिंसिंग कहाँ से होता है, और इसमें कंफर्ट और सॉफ्टनर कहाँ डलता है। तो सबसे पहले जैसा कि आप ये देख रहे हैं कि बड़ा साइज है, तो यहाँ से होता है हमारा मैन वॉश, और ये छोटा साइज़ जो दिख रहा है आपको, यहाँ से होता है हमारा प्री वॉश। और इसमें जो पानी आता है वो इस शेप में आता है, प्री वॉश के लिए इस साइड से आएगा और वॉश के लिए इस साइड से आएगा। और ये होता है हमारा बीच में जो है सॉफ्टनर और कंफर्ट के लिए। इसमें हम ना तो ब्लीच डाल सकते हैं और ना ही नील का इस्तेमाल करते हैं।